टोटल 95 स्टूडेंट्स हैं क्लासरूम में, बट अभी तक ओनली 19, आई थिंक 19 ज्वाइन, ओके 27 ज्वाइन द क्लास. ओके लेट्स स्टार्ट देन. सम पीपल्स आर आल्सो आर इन प्रोसेस ऑफ ज्वाइनिंग. ओके so today's we have three topics and with small details. So it is related with unit first. Here you can see one minute. Okay, now here you can see the topics today we will discuss is already discussed our historical interactive system design and concept of usability, definition and elaborations. So now today's topics are SCI and software engineering and GUI design and aesthetics and prototyping techniques. So our main resource is again the tutorial points text or information. So I have combined this information into our slide here. Okay. So first, SCI and software engineering. So already in previous class, I have told that it is similar to develop SCI or to process SCI, we need software engineering already, and we are using software development lifecycle as well. So software engineering is the study designing, development and preservation of software. Okay, and it comes in contrast with SCI to make the main and machine interactions more vibrant and interactive. So that's make our SCI in picture. So here is the some models already you are aware about waterfall methods or model. So there are several models and methods in software engineering, but here we will consider only one here, waterfall methods. So here you can see there are four or six phases here. Okay, first requirement specifications, second architectural design, then detailed design, coding, unit testing, integration and testing, operation and maintenance. So we will not discuss about this model phases here. Only we will discuss that what is relevant with SCI. Okay. So actually this waterfall method is an unidirectional waterfall model in software engineering, and it shows that every phase depends on the preceding phase, means there is no backward process, means there is no feedback again for previous phase. Okay, so it is only phase depends on preceding phase. So the next phase comes, then next phase comes, then next phase, and after all phases there is deployment and then operations and maintenance. So this model is not suitable for interactive system design. We cannot use this type of model in our SCIs or interactive system design. So what we will use an interactive system design model, like here the phases are same in waterfall, just like the waterfall models methods or models, and the same phases are interacted or connected with each other. You can see here requirement specifications, architectural design, detailed design, coding, integration, testing and operation and maintenance. Only operation and maintenance is depends on previous all the phases. Okay,
So requirements specifications also connected with other phases. Architectural design is also connected with other phases. Depends upon the those feedbacks coming from the different phases. Okay, and the after integration and testing, it goes to operation and maintenance. So interactive system designs shows that every phase depends on each other to serve the purpose of designing and product creation, and it is a continuous process. So there is so much to know, and users keep changing all the time. So just like your mobile system design, okay, your mobile phone is also designed in this way. So when the users reply or gave feedback, then it will be updated in new models or new mobile system. Okay, so interactive system designers should recognize this diversity. Okay, so designers should know all the aspect feedback or designing tools and product creations tools to design an effective interactive system. Then prototyping. So as you see here, there is some phases comes to operation and maintenance. So before giving final product, there should be some testing based models will be deployed or available to users. So here in integration and testing are used for this prototyping type of models. But in this prototyping models or system, there should be interaction with users as well as the system experts or testing experts. Okay, so prototyping is another type of software engineering models that can have a complete range of functionalities of the projected system. Complete same just like final projects ki tarah hoga, but there is a some functionality that will be limited, okay, not for the other users. So in SCI, prototyping is a trial and partial design. Okay, it's a trial for testing, and partial design that behaves like a final product. Okay, that helps users in testing design ideas without executing a complete systems. Or sometimes the prototyping can be used as a simulation tool. Okay, sometimes it is used as a simulation tool. So example of a prototype can be sketches. So sketches of interactive design can later be produced into graphical interface. So here is example. One minute. What happened? Okay. Keyboard is hanged, so you can see that I am not interactive with the system. Okay, now sketches. So here is our example. There is a sketch of the interface. You can see here some written using pen on paper. So there is a what to do, what to you selected, and some other details, cost, style. So that same sketch will be developed in interface, use GUI interface type system. So interface of a proposed system will be designed in GUI using softwares. So again, that sketches will be reflected on GUI software. So the same sketches will be there. So here you can see what to do, what you are selected, and other costs and other details. And there are some buttons also. So place your order and print print options. Then there is, I think, what is this, throw or thing, I think it is not visible. 1 minute, I will give you. This is throw the first away, just like, okay, return is like, it is not visible. So this is reflected in GUI interface model, proposed model system. So this above diagram considered as a low fidelity prototype. Okay, I will discuss here high, medium and high fidelity and low fidelity. So this is low fidelity prototype, as it uses manual procedure like sketches in a paper. So you can imagine that low fidelity means there is no actually not programmed also a system. Okay, there is no program
only a sketch or only diagrams are used to identify the process of the system or web page like system, it's a user manual procedure. Okay, only written or only diagram in GUI software. Okay, and then a medium fidelity prototypes involves some but not all procedures of the system. So here is the example of first screen of a GUI. Means you have developed a you want to develop a interactive system, then you have first designed the first screen, how to interact a user with that software or that system. So first screen of a GUI is the example of medium fidelity prototype. It's only reflect only a part of the system, not whole system, only reflect the part of the systems. Okay, so then last one is the high fidelity prototype. It simulates all the functionality of the system in a design. Okay, this is the prototype model. Our last final prototype model is high fidelity prototype, and it simulates all the functionality of the system design, systems in a design. And this prototype requires time, money and workforce. So there are lots of people, lots of money involved, and lots of time will be involved to develop high fidelity prototypes that makes for testing and other uses for to identify the feedback from the user of feedback from the experts to develop final project. So again the phases will be interacted with this final testing to others. Then after all perform phases again repeated, then the final product will be delivered to the user. Okay, then here is the user centered design. Okay, UCD. So last time someone questioned about UI and UX, I think. Okay, तो अभी तक जो मैंने जो पढ़ाया अभी जो मैंने डिस्कस किया, अगर इसमें कोई इश्यू हो तो अभी बता दें तो उसको हम क्लियर कर लेंगे. और देन अभी मैं स्टार्ट करूंगा जो आपका यूआई और यूएक्स वाला है. ओनली इंट्रोडक्शन दूंगा मैं, कंप्लीट उसमें डिटेल भी नहीं जाऊंगा. तो अभी तक जो मैंने अभी तक बताया इंटरेक्टिव सिस्टम डिजाइन वाला और प्रोटोटाइपिंग, अगर किसी को कोई इश्यू है, एनी इश्यू जो कि हमने अभी डिस्कस किया ऑलरेडी. ओके 60 हो गए, वेरी गुड. हो सकता है किसी को भी स्लो आ रहा होगा, हो सकता है साउंड नहीं मिल रहा होगा, ठीक है. लेकिन मैं यहाँ रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आई थिंक आई विल अपलोड ऑन यूट्यूब चैनल, अगर ये प्रॉपर होगा. और इसमें से अगर मेरे को कुछ कट करना होगा तो करेंगे, ठीक है. तो किसने पूछा था यूआई से रिलेटेड, मैंने बताया था यूजर इंटरफेस के लिए था, ठीक है. अभी जो हम ये पार्ट पढ़ रहे हैं उसमें हमारा यूएक्स भी यूज में आएगा. किसी को याद है नाम, मैं बोल रहा हूँ जिसने, मैंने लास्ट टाइम रिकॉर्ड नहीं किया लेकिन अब हम सब कुछ रिकॉर्ड कर रहे हैं. ओके, किसी को क्वेरी नहीं है चैट बॉक्स में मैसेज कर सकता है. नो क्वेरी, ठीक है. तो हम अगेन अपने स्लाइड पे चलते हैं. ओके, यहीं से स्टार्ट कर देते हैं. तो यूजर सेंटर्ड डिजाइन यूसीडी, द प्रोसेस ऑफ कलेक्टिंग फीडबैक फ्रॉम यूजर्स टू इंप्रूव द डिजाइन इज नोन एज यूजर सेंटर्ड डिजाइन और यूसीडी, ठीक है. तो दो टर्म होते हैं आपके, यूआई और यूएक्स होते हैं. यहाँ पे हम वो डिस्कस नहीं कर रहे हैं, बट इट इज रिलेटेड विथ दोज टर्म्स. ओके, सो यूसीडी ड्रॉबैक्स में क्या है कि पैसिव यूजर इन्वॉल्वमेंट है, कि आपका इसमें क्या है एक्टिव यूजर ना होके क्या है ओनली पैसिव है. मीन्स एक्चुअल जो यूजर जो इंटरेक्ट करेगा फाइनल प्रोडक्ट से वो इसमें इन्वॉल्व नहीं है. ओके, देन यूजर्स परसेप्शंस अबाउट द न्यू इंटरफेस मे बी इनअप्रोप्रिएट. तो यूजर्स का परसेप्शन मे बी चेंज ड्यू टू न्यू इंटरफेस. हो सकता है जो अर्लियर इंटरफेस था वो यूजफुल था, बट अभी न्यू अगर इंटरफेस हो रहा है वो स्टार्टिंग में इंटरफेस को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है या उसको यूज नहीं कर पा रहा है, सो दैट मेक्स इट्स इनअप्रोप्रिएट. देन डिजाइनर्स में आस्क इनकरेक्ट क्वेश्चन टू यूजर्स. ओके,
यहाँ पे एक इश्यू हो सकता है कि जो डिजाइन करना चाह रहा है डिजाइनर, दे विल आस्क सम इनकरेक्ट और मे बी यू कैन से द अदर क्वेश्चंस दैट आर नॉट रिलेटेड विद दैट सिस्टम और दैट विल इफेक्ट द सिस्टम्स. तो द इनकरेक्ट क्वेश्चंस मेक ए एन इनकरेक्ट मॉडल. ओके, दैट मेक्स इनकरेक्ट मॉडल. सो ये जो UI का हमारा पार्ट यहाँ पे नहीं होगा. यूजर इंटरफेस तो है ही, वो डिजाइन करना है ही, और उससे रिलेटेड ये UCD जो है वर्क करेगा ही. देन देयर इज वन UX. ओके, और आई थिंक मैंने इसको ओपन कर रखा है, नहीं क्लोज कर दिया है, तो मैं ओपन कर देता हूँ. ओके, UX वाला है. ओनली मैं इंट्रोडक्शन दूंगा यहाँ पे, मैं हम डिटेल में नहीं जाएंगे. UX जहाँ हमारा फ्यूचर में जो भी हमारा अगर सिलेबस में होगा तो हम वहाँ पे क्लियर करेंगे. अभी हम यहाँ पे डिटेल में ज़्यादा नहीं जाएंगे UX में. ओनली जो हमारा पार्ट है प्रोटोटाइपिंग से रिलेटेड, वो भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि हाउ यूजर विल इंटरेक्ट विद दिस सिस्टम डिजाइन. ओके, तो दिस इज द बुक, आपको ऑनलाइन मिल जाएगी. वैसे आपको ये क्या कहते हैं, ये है फाउंडेशन इंटरेक्शन डिजाइन फाउंडेशन है. ठीक है, इसकी साइट पे जाके आपको जो भी ये बुक चाहिए तो आप उसको सिंपली रजिस्टर या जो भी उस तरह जो भी प्रोसेस वो कंप्लीट करके आपको ई बुक मिल जाएगी. आपको ईमेल पे लिंक आ जाएगा, यू कैन डाउनलोड दिस बुक. ओके, बेसिक्स ऑफ यूजर एक्सपीरियंस डिजाइन, और यू कैन से बेसिक्स ऑफ UX डिजाइन. ओके, सो वॉट इज UX? ठीक है, यूजर एक्सपीरियंस डिजाइन्स कैन बी ए कॉम्प्लिकेटेड एंड ओवरवेलमिंग फील्ड फॉर न्यू कमर. सो ये नया कुछ नहीं है, जो अभी हमने प्रोटोटाइपिंग का जो पार्ट पढ़ा था वही है. ठीक है, यहाँ पे मीन्स जो UX का मीनिंग क्या है, यहाँ पे यूजर एक्सपीरियंस. ओके, सो यू कैन सी हियर द टर्म यूजर एक्सपीरियंस मीन्स इन ए डिजाइन कॉन्टेक्स्ट हाउ द यूजर इंटरेक्ट एंड इट्स एक्सपीरियंस विल बी रिफ्लेक्ट ऑन द मॉडल. ओके, प्रोटोटाइप मॉडल मे बी प्रोटोटाइप मॉडल्स और मे बी ऑन फाइनल प्रोडक्ट. ओके, देन हाउ द यूजर एक्सपीरियंस डिजाइन्स इज यूजिंग इन डिजाइनिंग. ओके, सो डिजाइनिंग द आइडियल एक्सपीरियंस यूजिंग इज सर्विस और प्रोडक्ट. इट कैन इन्वॉल्व ऑल टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट एंड सर्विसेज. ठीक है, सारी जो भी प्रोडक्ट्स या सर्विसेज उसमें आपका UX इन्वॉल्व हो सकता है. ठीक है, देन ये कॉम्प्लेक्स कब होगा, जब आपको ज्यादा मतलब कुछ इन्वॉल्वमेंट ज्यादा ही चाहिए, यूजर एक्सपीरियंस का ज्यादा ही रहेगा. जैसे द टर्म यूजर एक्सपीरियंस डिजाइन यूज टू इन रिलेशन टू वेबसाइट वेब एप्लीकेशन अदर्स सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन. सो अर्लियर जो टेक्नोलॉजीज थी वहां पे क्या कॉम्प्लिकेटेड हो रहा था, ये कॉम्प्लेक्स हो रहा था. टेक्नोलॉजीज हैव बिकम इंक्रीजिंगली कॉम्प्लेक्स एंड फंक्शनलिटी ऑफ एप्लीकेशंस एंड वेबसाइट हैज बिकम फार ब्रॉडर एंड फार मोर इंट्रिकेट. तो अर्लियर जो भी डिजाइन हो रहा था उसमें क्या यूजर इन्वॉल्वमेंट मिनिमम था. सो टेक्नोलॉजीज क्या हो रही थी, कॉम्प्लेक्स हो रही थी और वो यूजर फ्रेंडली नहीं थी. मोस्टली जो मेन सिंपल वर्ड क्या है, यूजर फ्रेंडली होना जरूरी है. तो यूजर फ्रेंडली नहीं थी. So earlier websites are were very simple static pages that serve up information to feed curious searches. Okay, then some online contents or online sites are developed as interactive. Okay, interactive hogi or more, then offer much richer feel for users. So earlier simple hi tha, but user friendly था, बट इट्स नॉट कम्प्लीटली इंटरेक्टिव. ओके, सिंपल पेजेस थे, देन उसको इंटरेक्टिव किया और यूजर्स को और क्या मिला, फ्रीडम मिला टू इंटरेक्ट विद दैट सिस्टम. ओके, सो कि UX डिजाइनर्स व्हाट यूजर डिजाइनर्स आर कंसर्न. सो फर्स्ट है कि डज द साइट और एप्लीकेशन गिव द यूजर वैल्यू. ओके, then does the user find the site or application simple to use and navigate. So first jo hai aapka ki applications jo hai wo user ko kya provide kara raha hai, any interactive jo solution hai wo provide kara raha hai ki nahi kara raha. Then it may be simple hona chahiye, then easily navigate hona chahiye, then does the user actually enjoy using the site or of the application, or enjoyable hona chahiye. So that makes the UX. Okay, so our main
definition here is, what is user experience? So UX, user experience is simply how people feel when they use a product or service. Okay, pleasurable होना चाहिए, not complicated. ठीक है, pleasurable होना चाहिए कि वहाँ easily उसको interact कर पाए. Okay, then every instance of human object interactions as an associated user experience. Okay, and in general, UX practitioners are interested in the relationship between human users and computers and computer-based products. और example में आपके पास है websites, application and systems जो कि UX-based design है. Okay. Then, what is a UX designer? ठीक है. UX designer is someone who investigates and analyzes how users feel about the product he or she offers them. And UX designers then apply this knowledge to product development in order to ensure that the user has the best possible experience with products. और ये कैसे होगा? User designer conducts research, analyze their findings, inform other members of the development team of their findings, monitor development projects to ensure those findings for implementation purpose. Okay, तो UX designer का काम है कि वो सब research करेगा, finding करेगा. अब वो ये कहाँ पे implement करेगा UX को, कि complex project में use हो सकता है, then startups में हो सकता है, projects with decent budgets में हो सकता है, then long projects में आपका UX design हो सकता है, जहाँ की आपको क्या चाहिए, main और machine और time, तीनों चीजें उसमें क्या है ना, involve होगी. Main, money, मशीन एंड टाइम. ठीक है, और उसमें मेथडोलॉजीज हैं, जिस तरह से आपका इंटरव्यू हो गया, क्वेश्चन आंसर हो गया, फीडबैक हो गया. ठीक है, तो वो हम यहाँ पे अब डिस्कस नहीं करेंगे. ओनली जो इंट्रो देना था वो यही है कि व्हाट इज यूएक्स. ठीक है, तो आपको एससीआई के थ्रू आपको फील्ड मिल सकता है इन फ्यूचर यूएक्स डिजाइनिंग का. ओके, ओनली टेस्टिंग का नहीं होके क्या हो सकता है, यूएक्स डिजाइनिंग का. ठीक है, तो बैक टू अवर स्लाइड. अभी अगर किसी को अभी कुछ पूछना है यूएक्स के बारे में तो पूछ सकता है. ओके, नो क्वेरी. ठीक है, और जिन्होंने पूछा था उनको मेरे ख्याल से आंसर मिल गया होगा थोड़ा बहुत. नेक्स्ट, जहां पे भी हमारा यूएक्स अगर इंट्रो होगा उसमें आपका सिलेबस में होगा अगर, तो वी विल डिस्कस अगेन. ठीक है, तो जो यूसीडी है वो यही है, यूआई और यूएक्स को मिला के आपका है. ठीक है, देन इंटरेक्टिव सिस्टम डिजाइन लाइफ साइकिल, ISLC. ठीक है, तो यहाँ पे कुछ फेजेस है सेम जैसे आपके वहां पे थे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल में. ठीक है, देन रिपीटेड है. ठीक है, एक सर्कल आपको लग रहा होगा यहाँ पे, जैसे फर्स्ट जो फेज है, देयर इज द फर्स्ट फेज, आइडेंटिफाई नीड्स मीन रिक्वायरमेंट एनालिसिस. ठीक है, देन इट गिव्स टू फीडबैक, गिवन द आउटपुट टू एनालिसिस डाटा, अगेन दैट गॉन टू प्रोसेस डिजाइन, यहाँ पे आपका जा रहा है. अगेन यहाँ पे दो आपके लिंक हो रहे हैं, एक तो इम्प्लीमेंट एंड डिप्लॉयमेंट. ठीक है, अगर आपका प्रोजेक्ट जो स्टार्ट हुआ है उसकी रिक्वायरमेंट प्रॉपर थी, एनालिसिस और एनालिसिस हो गया प्रॉपर डाटा का, देन प्रोसेस जो डिजाइन है आपका परफेक्ट है, देन यू कैन गो फॉर इम्प्लीमेंटेशन एंड डिप्लॉयमेंट. ओके, बट अगर कुछ फीडबैक जो प्रोटोटाइपिंग के थ्रू मिल रहा है या यूएक्स के थ्रू मिल रहा है, तो यू कैन गो फॉर नेक्स्ट फेज, डेवलप प्रोटोटाइप. ओके, आपका प्रोटोटाइप होगा, देन उसमें भी आपके पास लो फिडिलिटी है, मीडियम फिडिलिटी है, हाई फिडिलिटी प्रोटोटाइप है. अगेन वो यूलेट होंगे, यूलेट फेज में. ठीक है, यहाँ पे आप यू कैन इमेजिन लाइक यहाँ पे टेस्टिंग हो सकता है यूएक्स का डिजाइन के लिए, आपका फीडबैक या क्वेश्चन या इंटरव्यू, दैट ऑल विल बी डेवलप कंसिडर हियर यूलेट, एंड इट अगेन गोज टू एनालाइज डाटा. ओके, देन दिस सर्कल विल बी रिपीटेड इफ द प्रॉपर डिजाइन इज नॉट कंप्लीटेड और डिफाइंड. ठीक है, जब तक आपका प्रोजेक्ट या प्रोटोटाइप कंप्लीट फाइनल नहीं होगा, तो ये सर्कल रिपीटेड होगा. देन आफ्टर कंप्लीटिंग ऑल द फेजेस, इट विल गोस टू इंप्लीमेंट एंड डिप्लॉयमेंट. ठीक है, तो दिस इज द इंटरेक्टिव सिस्टम डिजाइन लाइफ साइकिल. नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज GUI डिजाइन एंड एस्थेटिक्स. ओके, तो
graphics user interface is the interface from where a user can operate programs, applications or devices in a computer systems. ठीक है, तो आप GUI mostly use करते हैं, mobile में भी use कर रहे हो, then आपके PC में कर रहे हो, laptop में कर रहे हो, tablet में कर रहे हो, gaming में कर रहे हो. ठीक है, आप कहीं पे application को use कर रहे हो, जैसे railway ticket booking है या air आपका air ticket booking है, या फिर आप कहीं पे food जो है food mart है वहाँ पे जाके interact कर रहे हो, order दे रहे हो. ठीक है, payment कर रहे हो, ATM जो है आपका यूज कर रहे हो आप, ATM फॉर पेमेंट ट्रांजेक्शन्स जो भी है फाइनेंशियल के लिए कर रहे हो. ठीक है, तो आप जहाँ पे भी जा रहे हो वहाँ पे GUI आपको अवेलेबल है अभी आज के टाइम में. ठीक है, सो कैसे इंटरेक्शन हो रहा है कि दिस इज वेयर द आइकन्स मीनूज विगेट्स लेबल्स एग्जिस्ट फॉर द यूजर टू एक्सेस. तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ऑप्शन होंगे टू इंटरेक्ट विद सिस्टम. ठीक है, then it is significant that everything in the GUI is arranged in a way that is recognizable and pleasing to the eye. Okay. Means aesthetics means क्या है कि pleasurable होना चाहिए, useful होना चाहिए, enjoyable होना चाहिए. ठीक है, user उसको एक बार उसको use कर ले तो उसके mind में मतलब fit हो जाना चाहिए, remember रहेगा उसको. ठीक है, वो forget नहीं कर पाएगा. Just like gaming, gaming में आप कर रहे button आपके fix है तो you can play the game easily. लेकिन अर्लियर जब फर्स्ट टाइम होता है तो यू हैव सम डिफिकल्टी टू प्ले द गेम. ठीक है, उसी तरह आप कोई पेज पे हो रहे हो या कोई सॉफ्टवेयर से इंटरेक्ट कर रहे हो तो आपको वहाँ पे फर्स्ट टाइम में रहता है, बट अगर उसका डिजाइन इंटरेक्टिव है, यूजफुल है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू UX है, देन इट मे बी नॉट कॉम्प्लेक्स फॉर यूजर्स. और आप देख सकते हो कि जो अभी भी मोबाइल आ रहे हैं तो टच स्क्रीन आ रहे हैं. ठीक है, तो टच स्क्रीन भी हम डिस्कस करेंगे. तो टच स्क्रीन आ रहा है तो वो भी उसमें भी बहुत पहले अर्लियर जो टच स्क्रीन थे और आज के जो टच स्क्रीन है उनमें बहुत डिफरेंस हो गया है. ठीक है, यूजर फ्रेंडली हो गए और ठीक है. सो प्लीजिंग टू द आई विच शोज द एस्थेटिक सेंस ऑफ द GUI डिजाइनर. ठीक है, देन GUI एस्थेटिक प्रोवाइड्स अ कैरेक्टर एंड आइडेंटिटी टू एनी प्रोडक्ट. Then SCI analogies. Okay, तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल है. तो ऑलरेडी आप सब मूवीज देखते हो तो उससे रिलेटेड है, लेकिन मूवीज कैसे बनती है. ठीक है, यहाँ पे एक एग्जाम्पल मेड में कि हाउ SCI प्रोडक्ट विल बी डेवलप. तो यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया कि मूवी जो है तो उसको किस तरह से मतलब जो भी है टीम जो बनाती है मूवी को. ठीक है, तो a non analogy that can be understood by everyone like movie, a film director is a person who with his her experience can work on script writing, acting, editing and cinematography. Okay, and he or she can be considered as the only person accountable for all the creative phases of the film. Theek hai, ek team hogi but jo film ka director hoga usi ke mind mein hoga ki kya kya na hai. Okay, 1 minute. फिल्म डायरेक्टर ही उसको आइडेंटिफाई कर पाएगा कि स्क्रिप्ट राइटिंग में क्या था, देन उसको एक्टिंग में किस तरह से डेवलप करना है, देन सिनेमेटोग्राफी मींस कैमरा को किस तरह मूव करना है, किस तरह से आपको आइडेंटिफाई करना है, देन एडिटिंग किस तरह से करना है. तो मोस्टली जो अभी जितने भी यूजर्स हैं तो उन्होंने जैसे टिकटॉक जैसे बंद हो गया है, ठीक है, या फिर अदर कोई भी जैसे यूट्यूब चैनल पे कुछ वीडियो बना रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो वो भी एक जस्ट लाइक फिल्म डायरेक्टर है. ओके, उसके लिए कुछ या तो पहले से तैयारी कर रहे हैं, स्क्रिप्ट राइटिंग कर रहे हैं या डायरेक्टली लाइव भी कर सकते हैं, देन उसके अकॉर्डिंग वो एक्ट करते हैं और उसको कैमरे को अगर कोई प्रोडक्ट है उसको भी दिखाना है आपको, फिर उसमें टेक्स्ट भी दिखाना है, एनिमेशन भी दिखाना है, तो सारा काम करेगा. देन जो भी इन्होंने रिकॉर्ड किया है लाइव है तो देयर इज नो प्रॉब्लम, बट अगर वो लाइव नहीं है और वो कुछ कर रहा है तो उसको एडिटिंग का प्रोसेस भी कंप्लीट करना होगा. ठीक है, तो सिमिलरली SCI क्या हो सकता है, कैन बी कंसिडर्ड एज द फिल्म डायरेक्टर हुज जॉब इज पार्ट क्रिएटिव एंड पार्ट टेक्निकल. ठीक है, दोनों क्रिएटिव एंड टेक्निकल हो गया. देन SCI डिजाइनर्स हैव सब्सटेंशियल अंडरस्टैंडिंग ऑफ ऑल एरियाज ऑफ डिजाइनिंग. ऑल एरिया ऑफ डिजाइनिंग में क्या है, यहाँ हमारे पास इंफॉर्मेशन एंड आर्किटेक्चर. सो यहाँ पे जो यूजर जो है इंफॉर्मेशन, ठीक है, और वो आर्किटेक्चर या सिस्टम किस तरह का हम डिजाइन कर रहे हैं जो टेक्निकल पार्ट हो गया, तो वो यहाँ पे कंसिडर होगा जो कि SCI जो डिजाइनर है उसके माइंड में रहेगा. देन उसका यूजेबिलिटी, जो हमने यूजेबिलिटी अर्लियर जो स्टडी किया था,
यूजर्स के लिए किस तरह से वो इफेक्टिव रहेगा। तो यूजिबिलिटी स्टडी, यूजिबिलिटी प्रोसेस जो भी है, टेस्टिंग है वो यहाँ अप्लाई होगी, एक्सेप्टेंस टेस्टिंग होगी वो यहाँ अप्लाई होगी। देन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का जो पार्ट है कि उसको जो भी है सॉफ्टवेयर या आपका सिस्टम किस तरह से आप उसको डिजाइन कर रहे हो, डेवलप कर रहे हो, यहाँ पे आपका यूएक्स भी आ जाएगा, आपके यहाँ पे इंटरेक्टिव सिस्टम जो लाइफ साइकिल है, ठीक है। देन लास्ट क्या आपका जो फाइनल डिजाइन होगा वो भी एचसीआई को कंसिडर करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू ऑल दिस फीडबैक्स, और यहाँ पे यूएक्स अगेन रिपीट हो सकता है, ठीक है, फॉर डिजाइन पर्पज। तो ये एक तरह से सिमिलर टू क्या है, फिल्म डायरेक्टर के जो जॉब है उसी के सिमिलर है, ठीक है। अब हम थोड़ा फीडबैक ले लेते हैं अभी तक, देन वी विल डिस्कस अबाउट दिस इंटरेक्टिव डिवाइस जो ऑलरेडी आप कुछ तो यूज करते ही हैं, ठीक है। ओके, एनी क्वेरी रिलेटेड जो अभी तक हमने किया है कंप्लीट। अभी कोई आज क्विज नहीं होगा फॉर अटेंडेंस, क्योंकि मैंने जो मेल किया है तो उसी से अटेंडेंस हो जाएगी, क्योंकि उसका रिप्लाई मुझे यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो जो लोग कनेक्ट हुए जिन्होंने इनविटेशन एक्सेप्ट किया है, ठीक है, यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे होगा, ठीक है, ये सारे मुझे मिल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी अटेंडेंस वैसे हो जाएगी, क्लियर। हो सकता है कुछ स्पाम में हो तो वहां पे भी देख लेंगे, लेकिन यहाँ मोस्टली अटेंडेंस हो जाएगी। तो अभी कोई अगर किसी को इश्यू हो तो वो पूछ सकता है क्वेरी। हाँ भाई, चिन्मय, क्या प्रॉब्लम है आपके रोल नंबर लिखने से, क्या होगा, अटेंडेंस तो आपको एक्सेप्ट करने पे ही मिलेगी, ठीक है ना। इनविटेशन सेंड किया है, 65 है टोटल स्टूडेंट्स, मेल नहीं आया, किनको मेल नहीं आया भाई, जो गूगल क्लासरूम में है, ठीक है, वहीं से मैंने कॉपी किया है सबका। हाँ ओके, विच सॉफ्टवेयर कैन यूज फॉर यूएक्स, तो आपको मिल जाएंगे वैसे, फिर भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ। वन मिनट यहीं पे हम कर लेते हैं इसको। वैसे मोस्टली जो आपके जैसे वर्चुअल सी, माइक्रोसॉफ्ट का वर्चुअल सी प्लस प्लस है, विजुअल सी प्लस प्लस है, तो वहां पे आप इंटरेक्टिवली यूएक्स वाला कर सकते हो, ठीक है। लेकिन हम और देख लेते हैं, यहाँ पे मैं बता देता हूँ यूएक्स सॉफ्टवेयर, लेकिन वो थोड़े कॉम्प्लिकेटेड भी रहेंगे उस तरह से, बिकॉज की सॉफ्टवेयर जो है कंपनी वो उनको, और ओपन सोर्स होगा तो ओके, देख लेते हैं यूएक्स डिजाइन सॉफ्टवेयर। ठीक है, यहाँ पे ही आपको मिल जाएंगे, देखो स्केच, जेपलिन, फिग्मा, ठीक है, मोक फ्लो है, बेल्समिक है, वेव फ्लो है, फ्लिंटो है, फ्रेमर है, तो इस पे जाके आप इसको कर सकते हो। एक्चुअली जो यूएक्स डिजाइनर का काम है वो फीडबैक का ही है, मेनली क्या है, फीडबैक इंटरव्यू कंडक्ट करना। आपने अगर एक्सपीरियंस किया हो तो आपको मोबाइल पे भी आते हैं कभी कभी लिंक आते हैं फीडबैक के, और आपको अगर आप ईमेल पे आते हैं फीडबैक के लिंक आते हैं, ठीक है, और या फिर क्या कहते हैं कहीं पे इंटरव्यू भी होता है, छोटा सा एक क्या कहते हैं कन्वर्सेशन होता है जहाँ पे यूजर फीडबैक, या आपने कभी प्रोडक्ट परचेज किया है तो उसके रिगार्डिंग आपको कॉल आता है और वो आपको पूछते हैं कि भाई आप सेटिस्फाई हैं कि नहीं, आपको क्वेरीज होती है, कुछ क्वेश्चन होते हैं उसमें, आपको पॉइंट 1 to 5 तक होता है कि भाई उसमें नंबर देना है आपको कि आपको आप उसमें मतलब एक्सेप्ट कर रहे हो या फिर आप स्ट्रांगली एग्री हो, जिस तरह का भी वो क्वेश्चन होगा तो वो भी इसमें इंक्लूडेड होता है, ठीक है। और मोस्टली मोबाइल कंपनीज वाले जो हैं वो इस तरह के क्वेरीज और जो भी क्वेश्चनर या इंटरव्यू या वेबिनार्स या जो भी इस तरह का वो इंटरेक्शन करते रहते हैं, जो जिससे कि यूजर का फीडबैक उनको मिलता रहे। ओके, क्लियर है।
और कोई क्वेरी हो तो फिर आगे बढ़े हम, नहीं तो ये रोल नंबर मत लिखो यहाँ पे, देयर इज नो यूज टू राइट रोल नंबर। आज डायरेक्ट लिंक था जिसमें कि मेरे को यहाँ पे किसी को कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी आप उससे कनेक्ट हो सकते हैं इनविटेशन से, ठीक है। और ये भी आपका एक तरह से क्या कहते हैं इंटरेक्टिव जो है इंटरेक्शन है कि आप किस तरह से आप ये गूगल मीट में इंटरेक्ट कर रहे हो, ठीक है। आप तो पहले अर्लियर मैंने किया था, उसमें आपको लिंक दे रहा था तो आप उससे इंटरेक्ट कर रहे थे, तो बार बार आपको मेरे को यहाँ पे एडमिट करना पड़ रहा था। देन अभी मैंने इसमें इम्प्रूव कर दिया, ठीक है। ये इम्प्रूव ऐसे हुआ है, जो डोमेन अवेलेबल है कॉलेज का उसमें आपका स्टूडेंट्स का है नहीं वो ईमेल आईडी उसमें, ठीक है, इसलिए आप एज एक्सटर्नल यूजर्स हैं इस डोमेन में। तो मैंने उसमें सिलेक्ट किया, आपको ईमेल सेंड किया इन्विटेशन, तो ये थोड़ा यूजफुल हो गया, इंटरेक्टिव हो गया, ठीक है। ठीक है, तो स्टार्ट करें, कोई अभी क्वेरी नहीं है। अगर आपको एस सी आई आपको बहुत यूजफुल रहेगा इन फ्यूचर, सारी चीज़ें एस सी आई बेस्ड ही है, चाहे वो ए आई ले लो आपका, ठीक है, रोबोटिक्स ले लो, सब कुछ एस सी आई रिलेटेड ही है, ठीक है। तो हम जो अभी टॉपिक पढ़ेंगे वो आपको एक नॉलेज देंगे और ब्रीफ रिव्यू क्या कहते हैं इंट्रोडक्शन होगा, ब्रीफ इंट्रोडक्शन कि किस तरह से एस सी आई यूज में लिया जा रहा है, ठीक है। तो वी विल स्टार्ट विद अवर इंटरेक्टिव डिवाइसेस। तो फर्स्ट है आपका टच स्क्रीन, ओके। तो कौन बताएगा टच स्क्रीन के बारे में, अपना माइक अनम्यूट कर सकते हैं। ठीक है, हमने यहाँ पे कुछ लिमिटेड ही लिए जो मोस्टली यूज में ली जाती है, यूजर जिससे इंटरेक्ट करता है, टच स्क्रीन हो गया, गेस्चर रिकॉग्निशन हो गया, स्पीच रिकॉग्निशन हो गया, कीबोर्ड हो गया, रिस्पांस टाइम हो गया, ठीक है। ये रिस्पांस टाइम कहाँ पे हम यूज करते हैं इंटरेक्शन के लिए वो भी अभी देखेंगे। तो कोई अगर बताना चाह रहा है टच स्क्रीन के बारे में, ऑलरेडी सबको बताया है, सबसे बेस्ट एग्जांपल है आपका मोबाइल सिस्टम, ठीक है। मोबाइल सिस्टम में अर्लियर जो मोबाइल थे उसमें स्क्रीन थी, बटन्स थे, ठीक है, डायरेक्ट इंटरेक्शन नहीं था, ओके। देख लेते हैं क्या है, एडमिट के लिए किसने पूछा भाई, एडमिट की तो जरूरत है नहीं, किसी के थ्रू अगर आप लिंक लेके कर रहे हो तो दिक्कत है, फिर भी मैंने एडमिट कर दिया है, ठीक है। अटेंडेंस तो जो मेल में आ रहा है उसी के बेस पे होगी अभी आज, ठीक है, और अटेंडेंस की टेंशन नहीं लेनी है आपको। एक और चीज बता दूं, अटेंडेंस का यूज दूसरे पर्पज से है, ठीक है ना, अटेंडेंस का। हाँ हेलो बोलिए, साउंड क्लियर नहीं है भाई, हेलो। ये सब रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है ना, तो अगर आप कुछ भी गलत नहीं करे, ठीक है ना, यहाँ पे सब रिकॉर्डेड है। अच्छा मेल नहीं आया लोकेश से, नहीं देख लेंगे अभी, मैं मेल वापस चेक कर लूंगा। अटेंडेंस का पर्पज दूसरे पर्पज से है, ठीक है ना, यहाँ पे आपकी अटेंडेंस लग रही है कि कौन एक्टिव है उसके लिए मेन, तो ठीक है, बाकी अगर यूज में आएगा इन फ्यूचर तो देखेंगे अटेंडेंस का यूज करेंगे, ठीक है। रोल नंबर लिखने से काम नहीं चलेगा यहाँ पे ना, आपने लिख दिया आपके नाम के आगे, वैसे ही दिख रहा मुझे सबके नाम के आगे जो आपने गूगल क्लासरूम में दिया है, तो वैसे ही आपका रोल नंबर मुझे वहां दिख जाएगा, तो यहाँ पे टाइप करने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो टच स्क्रीन, ठीक है, तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या है आपका मोबाइल सिस्टम, जहाँ पे की आपको इंटरेक्टिव टच स्क्रीन मिल रहा है। सो टच स्क्रीन कंसेप्ट जो कि अर्लियर पहले, ठीक है, बहुत डिकेड अगोज क्या है, ऑलरेडी क्या है डेवलप्ड था, या क्या कहते हैं आपका कहते हैं यूज में था, और द प्लेटफॉर्म वाज डेवलप्ड और रिग्रेसली एडवांस डेवलप्ड, ठीक है। ये प्लेटफॉर्म जो भी है टच स्क्रीन का, ये एडवांस वर्जन में आपको मिल रहा है, जो कि आपके मोबाइल फोन में भी है, देन आप जो कहते हैं सिस्टम पीसी में भी है, लैपटॉप में भी है, अगेन अगर आप कहीं दूसरी जगह इंटरेक्ट कर रहे हैं जैसे रेलवे टिकट बुकिंग कर रहे हैं तो वहाँ पे भी आपको टच स्क्रीन अवेलेबल है। तो
तो अब ये मोस्टली क्या है, सभी जगह पे कीबोर्ड की रिप्लेसमेंट में आपका यूज में आ रहा है टच स्क्रीन, ठीक है, आपके टेलीविजन में भी आ गया है, ओके। देन मैनी डिवाइसेस दैट यूज टच स्क्रीन, जो कि क्या कहते हैं आपका, एक इंटरेक्टिव प्लेजरेबल इंटरेक्टिव कर रहा है, ठीक है, आपका गेमिंग में भी हो सकता है, आपका क्या कहते हैं माउस, ठीक है, माउस में भी आप टच कर रहे हैं, लेकिन वो टच स्क्रीन नहीं है, ठीक है, लेकिन आपके पास टच पैड, ओके सॉरी, माउस की जगह क्या आपका टच पैड है, तो वो अलिया पहले डेवलप हो चुका था टच पैड, ठीक है, तो सेम टच पैड के बेस पे ही आपका देन टच स्क्रीन जो भी है वो डेवलप हुआ, ठीक है। देन चीपेस्ट हो गया है, ठीक है, और इसमें यूज में क्या रहता है, मैन्युफैक्चरिंग टच स्क्रीन आर द वंस यूजिंग इलेक्ट्रोड्स एंड वोल्टेज एसोसिएशन, ठीक है, आपका एक क्या कहते हैं कनेक्शन होता है, जैसे आप कीबोर्ड पे भी, जो पहले अर्लियर कीबोर्ड आता था वो मैकेनिकली थे मोस्टली, ठीक है, देन अभी जो है उसमें भी आपका ओनली क्या है टच पैड पे, कि आप एक टच कर रहे हो, देन वो इलेक्ट्रोड आपका जो फिंगर्स जो भी टच हो रहा है तो वो इलेक्ट्रॉनिक्स जो सिग्नल उसमें क्या है वो एक करंट पास करता है, देन वो जाता है सिग्नल सिस्टम्स को, उसको अकॉर्डिंग वो फिर रिप्लाई में मिलता है आपको। देन सॉफ्टवेयर भी इसमें इन्वॉल्व हो गया है टच के अंदर, ठीक है, किस तरह से आपका हार्डवेयर यूज करना है, ठीक है, किस तरह से उसको इंटरेक्ट करना है, किस तरह से सिग्नल सेंड होगा, ठीक है, इसमें आपका रिस्पांस टाइम भी इन्वॉल्व है, ये जो लास्ट पॉइंट है रिस्पांस टाइम, तो टच स्क्रीन पे आपके सिस्टम पे डिपेंड करेगा कि वो रिस्पांस किस तरह से कर रहा है अकॉर्डिंग टच स्क्रीन, ठीक है। देन इनोवेटिव डिजाइन आ गया इसमें और, ठीक है, देन अगेन डेवलपमेंट में क्या हो रहा है कि जो भी है सिंक्रोनाइजेशन हो रहा है बिटवीन द टच एंड अदर डिवाइसेस, ठीक है, आप जैसे अगर टेलीविजन है आपका टच स्क्रीन टेलीविजन नहीं है, बट आप उसको मोबाइल के थ्रू आप उसको क्या कर सकते हो, इंटरेक्ट कर सकते हो, यूज कर सकते हो टेलीविजन को भी, यानी आप कम्युनिकेट करोगे और आपका कनेक्शन होगा, ब्लूटूथ हो सकता है, वायरलेस हो सकता है, आप उस टच स्क्रीन आपके मोबाइल के थ्रू आप क्या कर सकते हो, टेलीविजन को इंटरेक्ट या उसको कंट्रोल कर सकते हो, तो ये भी टच स्क्रीन का ही एक पार्ट है। देन नेक्स्ट है आपका गेस्चर्स रिकॉग्निशन, ठीक है, कौन बताएगा कहाँ यूज में लेते हैं गेस्चर रिकॉग्निशन, कौन बताएगा, कोई एग्जांपल आपको है अभी नॉलेज में तो? सर जैसे उठाने पे ऑन हो जाता है, किसमें? हाँ बताइए फिर से, रिपीट कीजिए, थोड़ा साउंड क्लियर नहीं था। हेलो सर, फोन पिक करने पे अपने आप स्क्रीन ऑन हो जाती है उस टाइप से? हाँ ठीक है, वो भी एक हो गया, ठीक है, फोन पे सेंसर्स के थ्रू क्या हो रहा है वो। देन कुछ केसेस में जैसे आपके गेट ओपन करने के लिए हो गए, ठीक है, तो कहीं पे गेट ओपन करना है या फिर आपको कहीं पे कुछ क्या कहते हैं मूवमेंट करवाना है, ठीक है, तो वहां पे गेस्चर रिकॉग्निशन हो सकता है। देन कहीं पे अगर आपके जो कैमरेज हैं, ठीक है, सीसीटीवी कैमरे या कहीं पे कुछ और जो डायरेक्ट आपके क्या इमेज कैप्चर कर रखी है, ठीक है, तो उनके थ्रू भी आप क्या कर सकते हो। और मेनली जो गेस्चर रिकॉग्निशन जो सिस्टम का जो डेवलपमेंट हो रहा है वो क्या है, रोबोटिक्स के केस में हो रहा है, ठीक है, रोबोट्स को कंट्रोल करने के लिए, या कोई गेम जो है गेमिंग पर्पज से आपका गेस्चर कंट्रोल, तो गेमिंग में भी है, जैसे आपका जो कहते हैं मेन जो आ रहा है ना आपके कौन से सिस्टम है गेमिंग के, जिसमें आपका 3D गेम हो गया एक, तो सबसे बेस्ट एग्जांपल है 3D गेमिंग हो गया, देन आपका वर्चुअल रियलिटी वाले गेम हो गए, ठीक है, तो वहां पे आपका गेस्चर रिकॉग्निशन सिस्टम यू अप्लाई होता है, ठीक है, क्लियर है सबको HCI में। तो अब ये अर्लियर जबकि वर्चुअल रियलिटी हो गया आपका जो VR, ठीक है, और गेस्चर रिकॉग्निशन ऑलरेडी डेवलप था बट मोस्टली यूज में नहीं था, ओनली क्या है वो एक्सपेरिमेंटल पर्पज से वो चल रहा था, ठीक है। और इसका और एक बेस्ट एग्जांपल कहाँ पे आता है, जहाँ की स्पेस रिसर्च होता है, जहाँ पे साइंटिस्ट जाते हैं, तो वहाँ पे भी गेस्चर रिकॉग्निशन यूज में लिया जाता है, सारे सिस्टम को मैन्युअली या आपका कंप्यूटर कंट्रोल नहीं हो सकता, तो वहाँ पे गेस्चर कंट्रोल के थ्रू ही वो इंटरेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे फिर आपका फिर वही है कि रिस्पॉन्स टाइम भी आपका क्या होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए, अगर प्रॉपर रिस्पॉन्स टाइम या इंटरेक्शन नहीं होगा तो उस केस में भी दिक्कत आएगा, ठीक है। और देन ये कुछ जो से आपके सोशल मीडिया ऐप हो गए तो वहां पे भी गेस्चर रिकॉग्निशन हो सकता है वहां पे यूज में, ठीक है,
आपको जो भी वहाँ पे एक्टिविटीज होती है प्रोसेस करने के लिए गेस्चर रिकॉग्निशन वहाँ पे अप्लाई हो सकता है. देन यहाँ पे कुछ मैकेनिकल जो है पार्ट वो यूज में होगा, कहीं पे हार्डवेयर आपका इंटरेक्ट करेगा, कहीं पे आपका सॉफ्टवेयर करेगा, ठीक है. और यहाँ पे मोस्टली क्या है कि आपका कीबोर्ड, ठीक है, और टच स्क्रीन, ठीक है, इसको मिनिमाइज यूज करने के लिए, इसका यूज मिनिमाइज करने के लिए आपका ये गेस्चर रिकॉग्निशन इसमें लाया गया है, ठीक है. और अगेन आपका क्या कहते हैं, जो भी क्या कहते हैं स्मार्ट जो भी सिस्टम्स आ रहे हैं तो उसमें भी गेस्चर रिकॉग्निशन हो रहा है, जहाँ पे कि आपका इंटरेक्शन इफेक्टिव करने के लिए और इफेक्टिव और इम्प्रूव करने के लिए वहाँ पे गेस्चर रिकॉग्निशन है. देन नेक्स्ट है स्पीच रिकॉग्निशन, ठीक है. स्पीच रिकॉग्निशन सबको क्लियर है ही, अभी हम सिस्टम में भी यूज करते हैं, ठीक है. प्ले स्टेशन हो गया, मोशन सेंसर भी हो गया, ठीक है, नेविगेशन की हो गया, ऑटो क्लिकिंग पिक्चर, वेरी गुड, ठीक है. आप यूज कर रहे हो तो बढ़िया है, आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है. तो उसी तरह आपका स्पीच रिकॉग्निशन भी है. स्पीच रिकॉग्निशन में आपको क्लियर है, आप जैसे डिक्शनरी, ऑनलाइन डिक्शनरी हो गई या गूगल यूज कर रहे हो तो आप स्पीच के थ्रू कर सकते हो. आपका स्मार्ट एंड्रॉयड टीवी हो गया, वहां पे भी आप स्पीच रिकॉग्निशन कर रहे हो, ठीक है, ठीक है. और कहीं पे गेट जो भी आपका क्या कहते हैं अपार्टमेंट है उसका गेट लॉक अनलॉक करने के लिए भी यूज कर सकते हैं आप, ठीक है. ऐसे स्मार्ट सिस्टम है अवेलेबल, ठीक है. और अगेन आपका अगर जैसे आप क्या कहते हैं घर की जो इलेक्ट्रिसिटी है या जो भी अप्लाइंसेस है उनके लिए भी स्पीच रिकॉग्निशन कर सकते हैं, ठीक है. तो वहाँ पे आपका सबके वेरी गुड, टेक्स्ट कन्वर्टर में भी हो सकता है. तो स्पीच रिकॉग्निशन मोस्टली सब जगह यूज में लिया जा रहा है, ओके. देन ये जो मेन इसका जो पर्पज है स्पीच रिकॉग्निशन वो क्या है कि SCI device helps the user in hands-free movement and keep the instruction-based technology up to the date with the users. यानी कि hands-free movement होना चाहिए, only सिर्फ बोलने से काम हो जाए. कुछ सिस्टम में ये इफेक्टिव है और यूजफुल है, ठीक है, लेकिन सब जगह आप स्पीच रिकॉग्निशन से कंट्रोल नहीं कर सकते. अगेन फिर वही चीज आएगी कि आपका जो स्पीच रिकॉग्निशन सिस्टम वो कितना इफेक्टिव है और उसका रिस्पॉन्स टाइम क्या है. ये जो रिस्पॉन्स टाइम है वो इम्पोर्टेंट है. अगर आपका स्पीच रिकॉग्निशन सिस्टम डिजाइन कर लिया आपने लेकिन आपका रिस्पॉन्स ही नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, कहीं पे सिस्टम उसको आउटपुट ही नहीं दे पा रहा है तो वो इफेक्टिव नहीं हो पाएगा, ठीक है. देन कीबोर्ड है, कीबोर्ड सबको पता ही है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कीबोर्ड्स अवेलेबल हैं, ठीक है. और ये मेनली क्या है प्राइमरी डिवाइस भी था, ठीक है, अर्लियर. और ये एक तरह से क्या है जैसे आपका पहले क्या कहते हैं टाइपराइटर था, उसी में से इसको कीबोर्ड को इन्होंने क्या है डेवलप किया. पहले मैकेनिकल था मेनली और देन अभी क्या है वो टच पैड टाइप का हो गया. सिंपली आप टच करते हो तो वहाँ पे भी आपकी जो कीज हैं वो वर्क करती है और वो जो इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट होती है उससे वो थ्रू सिग्नल जाके देन जो भी प्रोसेस है उसको वर्क करता है, ठीक है. तो अर्लियर जो क्या था मैकेनिकल डिवाइस था फॉर कंप्यूटर. देन डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिम्बॉल्स थे, ठीक है, रिटर्न सिम्बॉल्स थे, कैरेक्टर्स थे. अब वर्चुअल कीबोर्ड भी अवेलेबल है, देन आपके पास क्या कहते हैं टच स्क्रीन भी है, ठीक है, तो वहाँ पे आप कर सकते हो. अगेन एक और चीज़ है, अगर किसी ने नहीं एक्सपीरियंस किया है तो एक यहाँ पे देख सकते हो, मैंने अर्लियर जितने भी बच्चों को पढ़ाया है तो वहाँ पे भी मैंने उनको बताया है. मैं बता देता हूँ यहाँ पे अगेन आ गया ये वाला, ठीक है, वन मिनट में बता देता हूं अगर किसी को नहीं पता है. सबको पता है वैसे सिक्स्थ सेंस टेक्नोलॉजी के बारे में, कोई जानता है? जो जानता है वो माइक अनम्यूट करके बता सकता है. यहाँ पे टाइम लगेगा, वन मिनट, ये वाला यहाँ पे है अपने पास, ठीक है, ओके. सिक्स्थ सेंस, ठीक है, इसके रिगार्डिंग अर्लियर तो कुछ नहीं था इन्फॉर्मेशन, ठीक है. ये जो है हमारे क्या कहते हैं ये इंडियन ही है जिन्होंने ये सिक्स्थ सेंस डेवलप किया है, ठीक है, प्रणव मिस्त्री करके हैं. अभी सबको ध्यान आ रहा है प्रणव मिस्त्री करके, IIT बॉम्बे से इन्होंने किया हुआ है, ठीक है, MTech और BTech. और ये गुजरात के ही है, ठीक है,
सबको पता है सिक्स सेंस के बारे में, क्योंकि जो अभी तक हमने पढ़ा है कि एक तो गेस्चर वाला है, ठीक है, देन स्पीच वाला है, और जो आपका क्या कहते हैं फर्स्ट क्या था मैं बोल रहा हूँ फर्स्ट क्या हाँ टच स्क्रीन गेस्चर हो गया, स्पीच हो गया, ठीक है। तो इसमें टच स्क्रीन की वैसे जरूरत नहीं है सिक्स सेंस वाले में, ठीक है। इसमें क्या है आपके पास जो ये हार्ट में गेस्चर्स के थ्रू है, ठीक है, देन आपका देखो कीबोर्ड भी बन जाएगा हार्ट पे ही, यानी कि इनके जो ये गले में यहाँ पे देखो ये कैमरा है यहाँ पे, ठीक है, ये क्या करता है सेंस ये रिफ्लेक्ट करता है, देन हार्ट में जो इन्हें सेंसर्स हैं उससे वो क्या करता है उसको इंटरेक्ट करता है उस सिस्टम को, जो भी यहाँ पे प्रोजेक्टर टाइप जो कैमरा है, ठीक है। तो आप कुछ भी मतलब कीबोर्ड है आपका प्रिंट भी करा सकते हो, आप कुछ रीड कर सकते हो, ठीक है, किसी भी सिस्टम इंटरेक्ट कर सकते हो आप, पिक्चर कैप्चर कर सकते हो, तो ये आपका सिक्स टेंस है, ठीक है। तो ये लेटेस्ट डेवलपमेंट है, तो इसमें सारी चीजें आ जाएगी। तो आपको ये सारी इंफॉर्मेशन इनकी डायरेक्ट वेबसाइट से भी मिल सकती है, ठीक है। तो यहाँ बहुत सारे लिंक है जैसे नीचे, और ये वीडियो भी अवेलेबल है, ठीक है। तो आपको SCI अगर और डिटेल में क्लियर आपको समझना है तो इनके वीडियोज आप देख सकते हो, ठीक है। ये SCI से रिलेटेड ही है एक तरह से, तो आपको ये हेल्पफुल रहेंगे फॉर SCI सब्जेक्ट, ठीक है। आपको IEEE पे भी मिल जाएगा, MIT की वो लाइफ पे सारा काम लेकिन इन्होंने ही किया है, ठीक है ना, इन्हीं का ये आइडिया है। और ये जो कंसेप्ट इन्होंने डेवलप किया है एज ए ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड जो कंसेप्ट होता है उसी को लेके माइंड में लेके इन्होंने ये सिक्स सेंस को डेवलप किया है, ठीक है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड जो कंसेप्ट है उसी का इन्होंने यहाँ पे यूज करके ऑगमेंटेड रियलिटी और उस तरह से उन्होंने डेवलप किया है सिस्टम को, ओके, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा। तो हम कीबोर्ड पे इसलिए थे कि कीबोर्ड को जो भी है हमारा तो उसको हम यूज मिनिमाइज कर रहे हैं एक तरह से, लेकिन एक कीबोर्ड कहीं जहाँ पे यूज में आ रहा है वहाँ पे कीबोर्ड आपको यूज करना ही करना है, ठीक है। तो जैसे मैकेनिकल मोस्टली मैकेनिकल जो पार्ट्स है वहाँ पे कीबोर्ड का यूज होता है, या कोई भी सिस्टम जो कॉम्प्लेक्स है तो वहाँ पे कीबोर्ड हो सकता है, वहाँ पे आपका गेस्चर या स्पीच या कि रियल टाइम सिस्टम हो गए तो वहाँ कीबोर्ड चलेगा ही चलेगा, वहाँ पे ये सिस्टम नहीं वर्क कर पाएंगे, ठीक है। देन लास्ट है आपका रिस्पॉन्स टाइम, जो कि सभी सिस्टम्स में वो वर्क करता है। सो रिस्पॉन्स टाइम इज द टाइम टेकन बाय डिवाइस टू रिस्पॉन्ड टू ए रिक्वेस्ट। सो द रिक्वेस्ट कैन बी एनीथिंग फ्रॉम ए डाटाबेस क्वेरी टू लोडिंग ए वेब पेज, एंड द रिस्पॉन्स टाइम इज द सम ऑफ द सर्विस टाइम एंड वेट टाइम। अगेन ट्रांसमिशन टाइम बिकम्स ए पार्ट ऑफ द रिस्पॉन्स टाइम व्हेन द रिस्पॉन्स हैज टू ट्रैवल ओवर ए नेटवर्क। यानी रिस्पॉन्स टाइम इंपॉर्टेंट है, अगर रिस्पॉन्स टाइम एक्यूरेट या प्रॉपर नहीं होगा तो ये जितने भी आपके ऊपर के सिस्टम्स हैं वो सारे क्या हो जाएंगे, फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो ये रिस्पॉन्स टाइम भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है SCI का, ठीक है, तो इसको भी कवर करना पड़ेगा। सो इन मॉडर्न SCI डिवाइसेज देर आर सेवरल एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड एंड मोस्ट ऑफ देम फंक्शन साइमल्टेनियसली और एज पर द यूजर्स यूजेज, एंड दिस मेक्स ए बिजियर रिस्पॉन्स टाइम, ठीक है। बहुत ही एप्लीकेशन रन होगी, बहुत सारे उसमें प्रोसेस होंगे तो वो इफेक्ट करेंगे ही करेंगे। देन ऑल ऑफ दैट इंक्रीज इन द रिस्पॉन्स टाइम इज कॉज्ड बाय द इंक्रीज इन द वेट टाइम, एंड द वेट टाइम इज ड्यू टू रनिंग ऑफ द रिक्वेस्ट एंड द क्यू ऑफ द रिक्वेस्ट फॉलोइंग इट। तो ये जो क्यू है इसको मिनिमाइज करना है, ठीक है, इसको क्यू को, क्योंकि जितने भी वेट टाइम और रिस्पॉन्स टाइम उसमें जितना भी वेट टाइम इंक्रीज होगा तो क्यू भी आपकी क्या बनेगी, जनरेट होगी, ठीक है। तो उसको मिनिमाइज करना है मोस्टली, तो ये SCI में इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो इट इज सिग्निफिकेंट दैट द रिस्पॉन्स टाइम्स ऑफ ए डिवाइस इज फास्टर फॉर विच एडवांस प्रोसेसर्स आर यूज इन मॉडर्न डिवाइसेज। तो इसमें फिर अगेन हार्डवेयर पार्ट आ जाता है कि आपके प्रोसेसर कितने इफेक्टिव हैं कि जो वो प्रॉपर रिस्पॉन्स टाइम को क्या कहते हैं रिफ्लेक्ट कर सके यूजर को, जिससे कि वो अगेन इंटरेक्ट कर पाए सिस्टम से, ओके, ठीक है। तो हमारा आज का ये टॉपिक यहाँ पे कवर हो जाता है। तो आपकी जो यूनिट है फर्स्ट मोस्टली ये क्या कवर हो गई यहाँ पे, ठीक है, फर्स्ट यूनिट आपकी कंप्लीट हो गई, ठीक है। एनी क्वेरी रिलेटेड टू फर्स्ट यूनिट अगर किसी को है दिक्कत तो अभी भी इश्यू हो तो पूछ सकता है, ठीक है। और बाकी सबको एक बार ना यूं समझ लो कि असाइनमेंट में ही दिया है मैंने सिक्स सेंस, ठीक है, आपको स्टडी करना है अभी असाइनमेंट। और मैं कभी भी जब आपको क्या कहते हैं
सिक्स्थ सेंस इसको सबमिट करने के लिए कहूँगा तब आपको करना है, ठीक है। तो अभी मैं ओनली स्टडी लिख रहा हूँ, लेकिन आपको ये असाइनमेंट जब भी मैं कहूँगा तब आपको करना पड़ेगा, स्टडी ऑफ सिक्स्थ एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है। क्लियर है सबको असाइनमेंट? आपको ये देखना जरूरी भी है, क्योंकि आपको अगर फ्यूचर में हाई जो भी हायर स्टडी करना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं SCI के अंदर, ठीक है, तो वो ये हेल्प कर पाएंगे आपको। प्रणव मिस्त्री जो भी है IIT बॉम्बे या जो भी है, बाहर जा भी आप करते हो ठीक है इंटर्नशिप, तो यहाँ पे ये चीज आपके काम आएगी। अभी ओनली स्टडी करना है, जब भी आपको कहा जाएगा आपको उसको PDF फॉर्मेट में ही सबमिट करना है, ओके, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं तक है, अभी आप वन बाय वन क्या है डिस्कनेक्ट हो सकते हैं और ये क्लास यहाँ पे क्लोज हो जाती है आपकी, और रिकॉर्डिंग स्टार्टेड है इसलिए आप वन बाय वन क्या है अभी मैं क्लोज नहीं कर रहा हूँ, 12 o'clock पे ही ये क्लोज होगी स्टॉप रिकॉर्डिंग, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे स्टॉप कर रहा हूँ ओनली प्रेजेंटिंग को, तो आज की क्लास यहाँ पे कंप्लीटेड, टुमारो वी विल मीट अगेन।